Very good morning, kids. And this is the chapter number 31 of your GK book. Today, we will discuss about the definitions of some botanical terms. And they are given over here. यहाँ दिए हुए हैं सारे botanical terms. We will discuss them and learn something more about them. And they are in the blank spaces. And you can see that the first letters of the words are written over here. So now let us start with it. Okay. The first one, the fruit of a tree native to the West Indies that tastes like a mixture of clove, cinnamon and nutmeg. एक ऐसा tree जिसके कि जो ये होते हैं fruits होते हैं वो कैसे test करते हैं, वो mix test करते हैं spices की तरह, like the cloves, long, cinnamon, nutmeg, ये जो होते हैं इनके जैसा test करते हैं, and they are called the allspice. Okay. Then the second one, the forest in the north of Asia and North America bordering on the Arctic Circle, what they are called? They are called the boreals, B-O-R-E-A-L, okay, boreal. Then the third one, trees with needle-like evergreen leaves that make seeds in cones, not in flowers. ये जो trees होते हैं इनके seeds कोन्स में बनते हैं ना कि इनके फ्लावर्स में, दे आर कॉल्ड द कॉनिफर. ओके, देन द फोर्थ वन, ट्रीज विच शेड देयर लीव्स वंस अ ईयर. वैसे ट्रीज जो साल में एक बार अपने लीव्स शेड करते हैं, इनके पत्ते गिरते हैं, दे आर कॉल्ड द डेसिडस. ओके, दे आर कॉल्ड द डेसिडस ट्रीज. देन नंबर फाइव, प्लांट्स विच ग्रो ऑन हाई ट्रीज इन फॉरेस्ट with roots absorbing moisture from air. Okay, what they are called? उन plants को क्या कहते हैं? They are called the epiphytes. Okay, now the number six, a group of flowerless plants also called feather plants or pteridophytes which produce spores instead of seeds. ये spores produce करते हैं ना कि seeds, so they are called the fern. Okay, they are called fern. The seventh one, the oldest living seed plant also called the maidenhair tree. Jo sabse purana seed plant hai, and that is also called the maidenhair tree. That's name is ginkgo. Okay, that's name is ginkgo. Now the number seven. Okay, number seven is we have done the number 7 ginkgo. Now the next one is number 8. One among various evergreen oak trees which grows in warmer places. जो बहुत सारे evergreen trees जो warmer places में grow करते हैं उनमें से ये एक है. It's a really an important one, and that name starts with letter H. What we have to do, actually we are very particular about the names only. यहाँ बहुत सारे evergreen trees ग्रो करते हैं, बट वी हैव टू बी पर्टिकुलर अबाउट द नेम बिकॉज द फर्स्ट लेटर्स आर गिवन ओवर हियर. यहाँ पहले से दिए हुए हैं फर्स्ट लेटर्स, सो वी विल हैव टू वेरी कॉन्शियसली सी व्हाट द नेम इज एग्जैक्टली. द नंबर 8, द नेम इज होम ओक. ओके, द नेम इज होम ओक. नाउ द नंबर 9, एन इंडियन प्लांट विच यील्ड्स अ ब्लू डाई. एक इंडियन प्लांट, वैसा प्लांट जिससे कि ब्लू कलर निकलता है, जिससे कि कपड़ों को कलर करने का भी काम करते हैं, उनसे कपड़ों में बहुत ज़्यादा शाइनिंग आ जाती है. आपके घरों में भी इसे यूज़ किया जाता होगा, आपने ज़रूर इसका नाम सुना होगा, बट यू माइट नो नॉट बी नोइंग कि इसे इंडिगो कहते हैं. ओके, नंबर 9, द फर्स्ट लेटर आई इज गिवन हियर एंड द प्लांट इज इंडिगो, नील. ओके, indigo is here. Now the number 10, a plant whose stem falls off so easily that it seems to jump on passerby. Ek plant aisa jiske ki stems is tarah se girte hain, bilkul easily girte chale jate hain, jaise aisa lagta hai ki wo aane jaane walon pe jump kar rahe hain. Upar se stems girte hain to niche jo guzar raha hai use aisa feel hota hai jaise ye ब्रांचेस उनपे, ये स्टीम उनपे जंप कर रहे हैं. दे आर कॉल्ड द जंपिंग शोलाज. ओके, दे आर कॉल्ड द जंपिंग शोला, दैट प्लांट इज कॉल्ड. नाउ नंबर 11,
a type of cabbage with loose open leaves. Type of cabbage with loose open leaves. ये cabbage की तरह ही होता है और इसके जो पत्ते हैं वो खुले हुए होते हैं. That is scalp. Okay? Scalp. Now the number 12. A symbiotic association of an algae and a fungus. Algae और fungus का जो मिला जुला रूप होता है. That is lichen. Okay? That is called lichen. Now number 13. A network of hyphae in fungi. फंगीज में जो हाइफे का नेटवर्क होता है उसे क्या कहते हैं. दैट इज कॉल्ड द माइसीलियम. ओके दैट इज कॉल्ड माइसीलियम. दैट इज नंबर 13. नाउ द नंबर 14. अ स्वीट लिक्विड प्रोड्यूस्ड बाय मेनी फ्लावर्स. जो स्वीट नेक्टर प्रोड्यूस होता है प्लांट में दैट इज कॉल्ड द नेक्टर. द स्वीट लिक्विड जो जिसके स्मेल से बीज और बटरफ्लाइज अट्रैक्ट होते हैं और उसे सक करते हैं फ्लावर से दैट इज कॉल्ड द नेक्टर. दैट स्वीट लिक्विड इज कॉल्ड नेक्टर. नाउ नंबर 15. द वर्ल्ड्स टफेस्ट ट्री एबल टू सर्वाइव एक्सेस फायर स्टॉर्म्स एंड इंसेक्ट्स अटैक. वर्ल्ड का जो सबसे टफ ट्री है द टफेस्ट ट्री जो किसी भी तरह के एक्सेस से उसे कुल्हाड़ी से काटा जाए फायर से भी वो सर्वाइव कर गया स्टॉर्म्स से भी सर्वाइव कर गया इंसेक्ट्स भी उस पर लगे तो भी वो सर्वाइव कर गया. दैट इज कॉल्ड द वर्ल्ड्स टफेस्ट ट्रीज. ओके उसे कुछ नहीं होता वो फिर भी सर्वाइव कर जाता है इस तरह के हर एक प्रॉब्लम से. दे आर कॉल्ड द ओम्बू. दैट ट्री इज कॉल्ड द ओम्बू. नाउ नंबर 16. अ ग्रुप ऑफ प्लांट्स विद टॉल थिन ट्रंक एंड बियरिंग अ फ्यू लार्ज लीव्स कॉल्ड फ्रॉन्ट्स. वैसे प्लांट्स का ग्रुप जो टॉल थिन ट्रंक होते हैं उनके एंड दे बियर लार्ज लीव्स और उनके लीव्स को कहते हैं फ्रॉन्ट्स. ओके दैट ट्री इज कॉल्ड द पाम ट्री. ओके नाउ द नंबर 17. अ डेजर्ट ट्री विच ड्रॉप्स इट्स ब्रांचेज टू सेव वाटर ड्यूरिंग ड्रॉट. द डेजर्ट ट्री विच ड्रॉप्स इट्स ब्रांचेज टू सेव वाटर ड्यूरिंग ड्रॉट. ड्रॉट के समय जब पानी की कमी हो जाती है देन ऑब्वियसली द रूट्स आर डीप इनसाइड द अर्थ सर्फेस सो दे नीड मोर एंड मोर वाटर फॉर द प्लांट टू सर्वाइव. तो उस समय इस ट्रीज के ब्रांच क्या करते हैं दे ड्रॉप द ब्रांचेज ताकि कम हो सके पानी का कंजप्शन एंड दैट ट्री इज कॉल्ड द क्विवर ट्री. ओके द नेक्स्ट वन द 18 नंबर. अ पैरासिटिक प्लांट विच प्रोड्यूसेस द बिगेस्ट फ्लावर इन द वर्ल्ड. पैरासिटिक प्लांट्स जिससे कि वर्ल्ड का बिगेस्ट फ्लावर प्रोड्यूस होता है दैट इज कॉल्ड द रेफ्लेशिया. ओके दैट फ्लावर इज कॉल्ड द रेफ्लेशिया. नाउ द नंबर 19. ओके प्लांट्स लाइक फंगी विच डिपेंड ऑन डीकम्पोजिंग मटीरियल फॉर न्यूट्रिशन. वैसे प्लांट्स फंगी जैसे जो डिपेंड करते हैं डीकम्पोजिंग मटीरियल फॉर न्यूट्रिशन दे आर कॉल्ड द सेप्रोफाइट्स. ओके नाउ द नेक्स्ट वन नंबर 20. द वर्ल्ड्स टॉलेस्ट फ्लावर. वर्ल्ड का सबसे बड़ा फ्लावर अ नेटिव ऑफ सुमात्रा एंड एन इंसेक्टिवोर. ओके ये जो प्लांट है ये जो फ्लावर है दैट इज अ इंसेक्टिवोर एंड इट्स द टॉलेस्ट फ्लावर दैट इज कॉल्ड द टाइटनेरम. ओके द नेम इज टाइटनेरम. नाउ द नंबर 21. A slender elm tree with shiny green leaves in clusters on slender branches. Slender elm tree, इसके जो leaves होते हैं वो बहुत ज़्यादा shiny होते हैं and they are in the cluster on slender branches. The name is Ulmus. Okay? Then number 22, the grasslands of South Africa. That must be done by you in the SST book also. They are the grasslands. Of South Africa, so many grasslands names are given in your book, and this is the Wells. South African grassland is called the Wells. Number 23. A plant whose fossil is 300 million years old. Is plant ka jo fossil hai wo 300 million years purana hai, and the plant's name is water horsetails. Okay, the plant is the water horsetail. Number 24. Plants which have adapted themselves to live in a xeric habitat, that is desert.
वैसे प्लांट्स जिन लोगों जिन्होंने अपने आप को अडाप्ट कर लिया है टू लिव इन अ डेजर्ट, ओके, इन दैट कंडीशन दे यूज टू सर्वाइव एंड द प्लांट्स आर ज़ेरोफाइट्स. नाउ द सेकेंड लास्ट वन, नंबर 25, अ ट्रॉपिकल रूट सिमिलर टू स्वीट पोटैटो, एन इम्पॉर्टेंट फूड ऑफ वेस्ट अफ्रीका, एंड दैट रूट्स नेम इज याम, एंड दैट इज सिमिलर टू द स्वीट पोटैटो. Now the last one, a pretty shrub with white bell-shaped flowers which grows in June and July. एक बहुत ही प्यारा सा श्रब होता है जो वाइट बेल शेप फ्लावर्स होते हैं इसके, एंड दैट ग्रोज इन जून एंड जुलाई. दे आर कॉल्ड द ज़ेनोबिया. ओके, सो वी आर डन विद द चैप्टर एंड ऑल द ब्लैंक्स आर फिल्ड हियर. Okay, you do it and learn it properly. Thank you.